तो गाइस ये आरसी कार मुझे मेरे दोस्त ने दी है रिपेयर करने के लिए। चलिए इसे खोल के देखते हैं। इसे खोलने के बाद मुझे इसके अंदर से मिला एक रिमोट जिसकी क्वालिटी बढ़िया थी और एक आरसी कार जिसके ऊपर की बॉडी नहीं थी। उसने मुझसे कहा कि इसके गियर बॉक्स ख़राब है, तो मैंने गियर बॉक्स खोल के उसका गियर आगे सरका के दोनों तरफ फेविक्विक डाल लिया और इसे वापस से गियर बॉक्स में लगा के बंद कर लिया और दोनों तरफ फेविक्विक डालकर इसे अच्छे से चिपका लिया और इसके खांचे में गियर बॉक्स डालकर बंद कर लिया। और इसमें 3 डबल ए बैटरी डालने के बाद ऑन करके देखा तो ये चल रही थी। ये देखिए कितने अच्छे से काम कर रही है। और वीडियो पे नए हैं तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए।